तो फाइनली 4 दिन के बाद में हमने इसका ये पार्ट आखिरकार ढूंढ ही लिया। और अब देखते हैं इसे लगा के कि क्या ये गाड़ी स्टार्ट हो पाती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसकी लाइट अब कंटिन्यू आ रही है। कंटिन्यू आ चुकी है। एक बार और इसे स्कैन करके देखते हैं। इसमें लाइट ब्लिंक कर रही थी और ये लगाने के बाद लाइट कंटिन्यू आ चुकी है। देखते हैं, एक बार बंद करके देखते हैं। तो फाइनली गाइस गाड़ी स्टार्ट हो चुकी है। गाड़ी ने सेंस कर लिया है और ये इसका प्रोडक्ट ख़राब था। थैंक्स फॉर वॉचिंग। बाय।